الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله العظيم. حضرات سامعین کرام، پچھلے کئی ہفتوں سے سورۃ اللیل کی تفسیر چل رہی ہے اور آج میں نے اس سورۃ مبارکہ کی آخری پانچ آیتیں جو باقی رہ گئی تھیں میں نے ان کی تلاوت کی ہے، اور ان آیتوں کے بارے میں یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ خاص طور پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں سورۃ اللیل کی آخری یہ پانچ آیتیں نازل ہوئی ہیں، لہذا ان آیتوں کی تفسیر کو اور ان کے شان نزول کو سمجھنے سے پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ ہو جائے اور ان کی شخصیت کے بارے میں ہمیں جو اہم اور بنیادی معلومات ہیں وہ ہمیں حاصل ہو جائے. آپ حضرات جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں سب سے اونچا اور سب سے اعلیٰ جو درجہ ہے وہ خلفائے راشدین کا ہے، اور خلفائے راشدین میں سر فہرست سب سے پہلا جو درجہ ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. ابو بکر ان کی کنیت ہے، ورنہ ان کا جو نام ہے وہ عبداللہ ابن عثمان بن عامر بن کعب بن سعد بن تمیم ہے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو نام ہے وہ عبداللہ ہے، اور ان کے والد کا جو نام ہے وہ عثمان ہے، تو پورا نام ہوا عبداللہ ابن عثمان، لیکن مشہور ہے کنیت کے ساتھ ابو بکر کے ساتھ. اور اسی طرح ان کے جو والد تھے حضرت عثمان، وہ بھی اپنی کنیت کے ساتھ ابو قحافہ کے نام سے زیادہ مشہور تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہوئی ہے ہجرت سے 51 سال پہلے، 51 ایئرز پہلے ہجرت سے ان کی پیدائش ہوئی ہے. اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 2.5 سال چھوٹے تھے، 2 سال اور 6 مہینہ ان کی عمر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کم تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی ہے عام الفیل میں، اور اس کے تقریباً 2.5 سال کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہوئی ہے.
मैं यहाँ पर बहुत मुख्तसर तरीके से उनकी शख्सियत के मुतालिक नंबर वार 10 बातें बयान करता हूँ, उसके बाद फिर हम इन आयतों पर और शान नुज़ूल और तफसीर पर इंशाअल्लाह आएंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अंबिया के बाद तमाम इंसानों में सबसे अफजल है। मुसलमानों का अकीदा है अफ़ज़लुल बशरी बादल अंबिया बित्तहकीक सैयदुना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला। और जिस तरह एक मकाम है मकाम नबुव्वत, इसी तरह एक मकाम है मकाम सिद्दीकियत। अंबिया को अल्लाह ताला मकाम नबुव्वत अता फरमाते हैं, इसी तरह अल्लाह ताला अपने बाज मखसूस बंदों को मकाम सिद्दीकियत अता फरमाते हैं। चुनाचे जगह जगह हम देखते हैं कि अंबिया के बाद सिद्दीकीन का तस्किरा आता है, मिनन नबीयीना वस्सिद्दीकीन। तो आप हजरत अबू बकर रदी अल्लाह ताला को मकाम सिद्दीकियत अता किया गया था। दूसरी बात, जिस तरह नबी को नबूवत मिलने से पहले अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करते हैं, उनकी केयर करते हैं और मुआशरे की गुमराहियों से और गुनाहों से महफूज रखते हैं, इसी तरह सिद्दीकीन को भी मकाम सिद्दीकियत मिलने से पहले पूरी उनकी जिंदगी गुनाहों से और गुमराहियों से दूर रखा जाता है। चुनाचे हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला के बारे में रिवायतों में आता है कि पूरी जिंदगी उन्होंने कभी शराब को मुंह नहीं लगाया और पूरी जिंदगी उन्होंने कभी किसी बुत को सजदा नहीं किया। दो बात। और तीसरी बात यह है कि ये जो अशरा मुबशरा है वो 10 सहाबाए किराम एक मौके पर जिनको जन्नत की बशारत दी गई थी, उनमें से 5 ऐसे हैं जो अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर ईमान लाए। हजरत उस्मान बिन अफ़ान, जुबैर बिन अवाम, अब्दुर्रहमान इबन औफ, साद इबन अबी वक़ास और तलहा इबन उबैदुल्लाह, ये 5 सहाबा अशरा मुबशरा के ऐसे हैं जो सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर ईमान लाए। और चौथी बात यह है कि हज़रत सिद्दीक अकबर को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सोहबत और रफाकत और मईयत हासिल हुई वो शायद किसी दूसरे को हासिल नहीं हुई। शुरू से लेके आखिर तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। चुनाचे आपको जब नबूवत मिली और आपने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो चंद ही दिन के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला ने ईमान को कबूल कर लिया था। चुनाचे मर्दों में सबसे पहले ईमान लाने वाले यही है और फिर आपकी वफात तक ये आपके साथ रहे। मक्के के पूरे क़ियाम में जो 13 साल का है आपके साथ रहे, कदम कदम पर आपके साथ खड़े रहे और मदीने का जो दौर है जो 10 साल का है उस पूरे दौर में आपके साथ रहे, यहाँ तक कि क़ियाम मक्का और क़ियाम मदीना के दरमियान में हिजरत का जो सफ़र है इस सफर हिजरत में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। और पांचवी खसूसियत ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस दीन की वजह से सबसे पहले जिसको ईज़ा पहुंचाई गई तकलीफ दी गई वो अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु। और पांचवी खसूसियत यह है कि पूरी उम्मत के सबसे बड़े आलिम है नबी के बाद। रिवायतों से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस उम्मत में
دین کا سب سے زیادہ علم رکھنے والے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ. اور اسی طرح آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اور ابو داؤد کی روایت میں ہے کہ سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور اسی طرح جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ جنت کے آٹھ دروازے ہیں, باب الریان ہے جس میں سے روزے دار داخل ہوں گے, باب الصلاة ہے جس میں سے نمازی داخل ہوں گے, باب الجہاد ہے جس میں سے جہاد کرنے والے مجاہدین داخل ہوں گے, باب الصدقہ ہے جس میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے داخل ہوں گے. لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بشارت دی گئی ہے کہ وہ ان آٹھوں دروازوں سے داخل ہوں گے. اور بھی لوگ ہوں گے مگر متعین طور پر جس کے بارے میں بشارت دی گئی ہے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور اسی طرح سب سے پہلے اللہ کے راستے میں دین کی نصرت کے لیے مال خرچ کرنے والے بھی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو فضائل ہیں, مناقب ہیں, ان کی قربانیاں ہیں اس دین کے لیے, یہ تو اگر ان سب کو بیان کیا جائے تو بہت اس کے لیے وقت چاہیے. موٹی موٹی کتابیں اس موضوع پر لکھی گئی ہیں. یہ چند موٹی موٹی باتیں انتہائی مختصر انداز میں میں نے ان کے بارے میں آپ حضرات کے سامنے عرض کی ہے. اب ہم ان آیتوں کا جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے ان کے شان نزول کو سمجھ لیتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانیاں اور انہوں نے اس دین کی خدمت کے لیے دام درم قدم سخن ہر لائن سے جو مجاہدے کیے ہیں ان کی کوئی نظیر نہیں ملتی. یہاں تک کہ ایک موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن جن لوگوں نے میرے اوپر اس دنیا میں احسان کیے ہیں میں نے ایک ایک کر کے سب کے احسان کا بدلہ اس دنیا میں اتار دیا سوائے ابو بکر صدیق کے, کہ ان کے احسانات کا میں بدلہ نہیں اتار سکتا. ان کے احسانات کا بدلہ تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اتاریں گے. اور خاص طور پہ انہوں نے اپنے مال سے دین کی بڑی خدمت کی. چنانچہ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے کسی کا مال اتنا کام نہیں آیا جتنا صدیق اکبر کا مال میرے کام آیا. ایک موقع پر جب آپ مال جمع کر رہے تھے کسی غزوے میں جانے کے لیے یا کسی دینی تقاضے کے لیے, تو صدیق اکبر اپنا سارا گھر صاف کر کے کل جو مال تھا سب لا کے انہوں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا باقی رکھا, اپنے گھر والوں کے لیے تم نے کیا چھوڑا. تو حضرت صدیق اکبر نے کہا میں نے اپنے گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑا, دنیا کی کوئی چیز نہیں چھوڑی, وہ جو کچھ تھی میں نے لا کے آپ کی خدمت میں پیش کر دی. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب بھی تقاضے آتے تھے تو وہ اپنا مال سب سے پہلے پیش کرتے تھے. اسی طرح بہت سے صحابہ کرام ایسے تھے دور مکی میں کہ وہ اسلام قبول کر چکے تھے, شمع ہدایت ان کے دلوں میں جل چکی تھی, لیکن وہ کفار کے اور مشرکین مکہ کے غلام تھے. اور اسلام قبول کرنے کی وجہ سے, کلمہ پڑھنے کی وجہ سے, اللہ کو ایک ماننے کی وجہ سے وہ مشرکین ان
गुलामों को टॉर्चर करते थे और सख्त से सख्त सजाएं देते थे और उनकी जो ईजा रसानियां हैं और अजाब देने के तरीके हैं, आज जब उनको हम पढ़ते हैं ये सुनते हैं तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, ऐसी ऐसी अजियत दे देते हैं। तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला उन गुलामों को उनके मालिकों से खरीद कर आजाद करते थे ताकि वो इस तकलीफ से और इस मुसीबत से और इस सजाओं से बच जाए। और ऐसे एक दो नहीं बल्कि तकरीबन 7 सहाबा किराम हैं जिनको एक एक करके उन्होंने खरीदा और फिर आजाद किया। और उन्हीं में हजरत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हे जो मुअज्जिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बने, उन्हें उन्हीं में आमिर बिन फुहेरा रदी अल्लाह ताला अन्हे मुंह मांगी रकम देकर इन कमजोर सहाबा को मुशरिकीन से खरीद कर हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला ने आजाद किया, तब जाके इन लोगों की जान छुटी। तो एक रिवायत में जो हजरत जुबैर रदी अल्लाह ताला की है मुस्तदरक हाकिम के अंदर, उन्होंने रिवायत किया कि एक मौके पर हजरत अबू बकर के वालिद अबू कुहाफा रदी अल्लाह ताला ने हजरत अबू बकर से कहा कि तुम गुलामों को खरीदते हो और फिर आजाद करते हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन तुम ऐसे गुलामों को खरीद के आजाद करो जो ताकतवर हो, मजबूत हो, ताकि दुश्मन के मुकाबले में फिर ये बाद में तुम्हारे काम आए। तो उस पर हजरत अबू बकर रदी अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि मैं इन गुलामों को खरीद कर जो आजाद करता हूं, मेरा मकसद इनसे कोई फायदा उठाना नहीं, मैं इनको आजाद करता हूं सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए और अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए। अब इस पूरे पसे मंजर को सुनने के बाद अब आप इन आयतों पर आइए। अल्लाह ताला फरमाते हैं وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى और अनकरीब बचा लिया जाएगा जहन्नम की इस आग से। किस आग से? जिसका इससे पहली आयत में तस्किरा आया है فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى कि मैंने डरा दिया है तुम लोगों को उस आग से जो भड़क रही है। उस आग के बारे में कहा जा रहा है وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى और इस आग से बचा लिया जाएगा उस बंदे खुदा को अतका जो बड़ा मुत्तकी है। ये बंदे खुदा कौन है? मुफस्सिरीन किराम ने फरमाया कि ये अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला है। अल्लज़ी युती मालहू यतज़क्का जो अपने माल को खर्च करता है, यतज़क्का अपने बातिन को संवारने के लिए, अपने कल्ब को मुजल्ला और मुसफ़ा करने के लिए, यानी अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए। और माल को खर्च करता है कैसे? रिवायतों से मालूम हुआ कि जो निहत्ते और कमजोर मुसलमान मुशरिकीन की गुलामी में थे, मुंह मांगी रकम मुशरिकीन को देकर उन गुलामों को आजाद करा, उन गुलामों को खरीद कर फिर अबू बकर सिद्दीक उनको आजाद कर देते थे। आगे फरमाया वमा लिअहदिन इंदहू मिन निअमतिन तुजज़ा। मैंने आज किया था कि इस आयत का मफहूम जब समझ में आएगा जब आप शान नुज़ूल को समझेंगे। चुनाचे इस आयत का तर्जमा है वमा लिअहदिन इंदहू मिन निअमतिन तुजज़ा, हालांकि इनमें से किसी का, यानी जिन गुलामों को सिद्दीक अकबर ने खरीद कर आजाद किया है, इनका अबू बकर पर
उस बंदे खुदा पर यानी अबू बकर पर कोई ऐसा एहसान नहीं है जिसका बदला उतारा जाए। अबू बकर ने इन गुलामों को खरीद के जो आजाद किया है ये बेलोस किया है। ऐसा नहीं है कि इन गुलामों का कोई एहसान था, उस एहसान का बदला उतारने के लिए इनको खरीद के आजाद कर दिया, ऐसा नहीं है। फिर क्यों आजाद किया? इल्लब तिगा वजह रब्बिल आला, ये इतना बड़ा काम और इन्फाक फी सबीलिल्लाह ये किस लिए किया है? इल्लब तिगा वजह रब्बिल आला, सिर्फ और सिर्फ अपने उस रब की रजा को हासिल करने के लिए जो सबसे बाला और बरतर है। ये इशारा है किस तरफ? कि जब उनके बाप अबू कुहाफा ने उनसे कहा था कि तुम ऐसे गुलामों को आजाद करो जो ताकतवर हो ताकि वो दुश्मन के मुकाबले में तुम्हारे काम आए, तो हजरत अबू बकर ने क्या कहा था कि मैं इन गुलामों को जो आजाद करता हूं वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए करता हूं, मेरा मकसद इनसे कोई फायदा उठाना नहीं है। इसको कुरान ने कहा इल्ला इब्तिगा वजह रब्बिल आला, कि ये बंदे खुदा अल्लाह के रास्ते में खर्च करके इन कमजोर मुसलमानों को जो आजाद करता है सिर्फ और सिर्फ अपने उस रब को की रजा के लिए जो सबसे बाला और बरतर है। और आखिरी आयत है वलसौफा यरदा, और अब करीब ये बंदे खुदा खुश हो जाएगा, राजी हो जाएगा। देखिए सहाबा किराम ने अल्लाह के दीन के लिए कुर्बानियां दी, मुजाहदे किए और जान माल को खपाने के बेनजीर नमूने पेश किए, तो इसके नतीजे में अल्लाह उनसे राजी हो गया। और जब अल्लाह उनसे राजी हो गया तो फिर अल्लाह ने कहा कि अब मैं तुमको इतना नवाजूंगा, इतना दूंगा कि तुम भी मुझसे राजी हो जाओगे। चुनाचे तमाम सहाबा किराम के सिलसिले में एक उमूमी ऐलान फरमा दिया रदियल्लाहु अन्हुम व रदुआन, अल्लाह उनसे राजी हो गया और ये अल्लाह से राजी हो गए। जिस तरह इन्होंने अपनी कुर्बानियों के जरिए और अपनी इताअत के जरिए अल्लाह को खुश किया है, अल्लाह भी इनको अपने इनामात के जरिए खुश करेंगे। ये ऐलान तो तमाम सहाबा के सिलसिले में उमूमी है, लेकिन दो के सिलसिले में खुसूसी ऐलान हुआ है, एक तो नबी के सिलसिले में और एक सिद्दीक के सिलसिले में। नबी से तो क्या कहा था सूरतुद्दुहा में वलसौफ युतीका रब्बुका फतरदा, आपको आपका रब इतना देगा इतना नवाजेगा फतर दौ कि आप खुश हो जाएंगे, अपने रब से राजी हो जाएंगे। ये तो नबी के सिलसिले में स्पेशल कहा गया और सिद्दीक अकबर के सिलसिले में यहां कहा गया स्पेशल तौर पर वलसौफ यरदा, कि इस बंदे खुदा ने जिसने अपनी जान और माल की कुर्बानी दी दीन के लिए और अपने रब की रजा को हासिल करने के लिए वलसौफ यरदा, अब हम भी इसको इतना देंगे इतना नवाजेंगे कि यह भी खुश हो जाएगा। यहां एक छोटा सा सवाल होता है कि सूरतुद्दुहा में तो कहा गया फतर दुआ और यहां कहा गया यरदा, तरदा जो है ये तो मुखातब का सेगा है कि आप खुश हो जाएंगे और यरदा ये गायब का सेगा है कि वो खुश हो जाएंगे, वो बंदे खुदा खुश हो जाएगा। तो इस फर्क की वजह मुफस्सिरीन किराम ने यह फरमाई कि वलसौफ युतीका रब्बुका फतरदा, तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है और वलसौफ यरदा सूरतुल लैल की जो आखिरी आयत है ये अबू बकर सिद्दीक के बारे में है।
और अल्लाह ताला नबी से तो मुखातब होता है बराए रास्त। चुनाचे नबी को तो क्या कहा कि फतरदा आप खुश हो जाएंगे, लेकिन नबी के अलावा किसी से मुखातब बराए रास्त नहीं होते। अल्लाह ताला बराए रास्त मुखातब नहीं होते बल्कि नबी के वास्ते से खुश होते हैं। लिहाजा नबी से कहा गया वला सौफ यरदा कि वो बंदे खुदा जो है वो उसको हम इतना नवाजेंगे कि वो खुश हो जाएगा। एक मरतबा हम इन पांच आयतों का तर्जमा और सुन लेते हैं। वसयुजन्नबुहल अत्का और अनकरीब बचा लिया जाएगा जहन्नम की आग से उस बंदे खुदा को अत्का जो बड़ा तकवे वाला है। अल्लज़ी युक्ती मालहू जो अपने माल को खर्च करता है। क्या मतलब? यानी मुंह मांगी कीमत दे देकर कमजोर मुसलमानों को मुशरिकीन आकाओं से खरीद कर आजाद करता है। यह तज़क्का अपनी बातिन को संवारने के लिए, नामो नमूद रियाकारी दिखलावे शोहरत के लिए नहीं बल्कि अपने बातिन की इस्लाह के लिए। वमाली अहदिन इंदहु मिन नियमतिन तुजज़ा और इन गुलामों में से किसी का इस पर कोई ऐसा एहसान नहीं है जिसका बदला उतारा जाए। इल्ला इब्तिगा वजहि रब्बिहिल आला फिर ये माल क्यों खर्च करता है? सिर्फ और सिर्फ अपने उस रब की रजा को हासिल करने के लिए। अल आला जो सबसे बाला सबसे ऊंचा और सबसे बरतर है। तो ये कुर्बानियां देकर जब इस बंदे खुदा ने हमें खुश कर दिया तो अब हम भी इसे खुश करेंगे। वला सौफ यरदा वो वक्त दूर नहीं कि जब ये बंदे खुदा खुश हो जाएगा। ये चंद बातें थी जो इस सूरत के मुतालिक अर्ज करनी थी। अल्लाह ताला हम सबको अपने रसूल की सीरत और सहाबाए किराम की सीरत को पढ़ने की, समझने की और उनकी जिंदगियों को आइडियल बनाकर, नमूना बनाकर इस दुनिया की जिंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। थैंक्स फॉर वॉचिंग। डोंट फॉरगेट टू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब टू अलवाह चैनल।